एक दर्जी रोज एक हाथी को केले खिलाता था। दोनों अच्छे दोस्त बन गए। एक दिन दर्जी मजाक में हाथी की सूंड में सुई चुभा देता है। हाथी दुखी होकर चला जाता है। अगले दिन हाथी अपनी सूंड में कीचड़ वाला पानी भरकर लाया और दर्जी के कपड़ों पर डाल दिया। दर्जी को अपनी गलती समझ आ गई और उसने हाथी से माफी मांगी। सीख: किसी को परेशान नहीं करना चाहिए,